ये बंटा गुब्बारा फोड़ देता है जहां बॉक्सर देखता है कि गाड़ी का टायर पंचर तो नहीं हो गया। इतने में ये चालाक लंबू गेट खोलकर पैसे निकाल लेता, जहां ये लंबू आकर पैसे रेता में रख देता। अब ये बॉक्सर गाड़ी में बैठता और अपने पैसे देखता जो कि वहां नहीं होते। अब बॉक्सर इन दोनों के पास जाकर इनसे पूछता, लेकिन ये साफ इनकार कर देते। अब बॉक्सर जाकर गाड़ी में बैठ जाता। अब ये बंटा गुब्बारा फिर से फुलाते, लेकिन बॉक्सर कुछ पैसे रख देता और फोन में कैमरा चालू करके रख देता है, जहाँ ये बंटा गुब्बारा फोड़ देता है। अब बॉक्सर उतरकर टायर चेक करने लगता है। इतने में फिर से लंबू हाथ साफ कर लेता है और चला जाता है। अब बॉक्सर आकर फोन चेक करता है, जहां कुछ गजब होने वाला है। उसे जानने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब बॉक्सर लंबू के पास जाता और उसे वीडियो दिखाता जहां लंबू की लंका लग जाती है।